कर क्या रहे हो आप? हाँ? कौन सा काम कर रहे हो बब्बल? आपने तो सारी कप सिरप ऊपर नीचे कर दी है भाई। आपने तो सारी कप सिरप कर दी ऊपर नीचे। ऐसे काम थोड़ी चलता है भाई बब्बल? ऐसे काम थोड़ी चलता है भाई। सफाई कर रहे हो? क्या कर दिया? अब ना इनको ऊपर रखो दोबारा अच्छे बच्चों की तरह। पापा देखो मैं अच्छे बच्चे की तरह रख दो उनको। बहुत महंगी है, टूट जाएंगी।